नमस्ते दोस्तों, हम बना रहे हैं सर्दी खांसी और जुकाम और गले की खराश के लिए दवाई नींबू का रस। इतना सारा निकल जाए। इसमें हम काली मिर्च डालेंगे और अदरक डालेंगे। थोड़ा सा शहद डालेंगे। आप चाहे तो इसमें पानी भी मिला सकते हैं, लेकिन ऐसे ही ज़्यादा खाते हैं। हो गए दवाई तैयार, सर्दी और खराश।